वो जो सेवा कर रहे हैं ना, दिल खोल के कर रहे हैं। कल हमने वीडियो बनाई थी कि हम आपको प्रोडक्ट बाढ़ में राहत सामग्री में जो आप दे रहे, जो मेरे पास हो सकेगा मैं उस प्राइस पे दूंगा कि हमारे अलावा कहीं नहीं मिलते। तो वही थीम पे आज हमें ऑर्डर आया था। ये वॉशिंग मशीन जा रही है, ये देख लीजिए, इस ट्रक में जाएंगी, पंजाब जा रही हैं। और उसके बाद यहाँ पे देखिए, ये मैट्रेस, इनके साथ बेड भी जा रहे हैं। और आज ये देखिए, और इनके साथ यहाँ पे बर्नर भी जा रहे हैं। ये देखिए, ये बर्नर भी जा रहे हैं। और जिन्होंने ये डोनेट किए ना, उनका दिल बहुत बड़ा है। उन्होंने ये बोला हमारा नाम ही नहीं आना चाहिए, बस गाड़ी भेजी, पेमेंट ट्रांसफ़र कर दी और हम उनके यहाँ भिजवा रहे हैं। ये देखिए, ये बेडशीट भी जा रही है। देखिए क्यों जा रही है कि 100 रुपये में दे रहे हैं, 700 रुपये में दे रहे हैं। इसका प्राइस तो आपको मालूम है, कल मैंने वीडियो डाली थी, इतने डीलरों ने तो कंपनी में मेरी कंप्लेंट कर दी कि ये इतनी सस्ती सेल कर रहे। भैया सेवा करने दो, मत ऐसे करो। हमें दिल खोल के सेवा करनी, ऐसे ऐसे प्राइस पे देने कि सबका बजट इतना रीजनेबल हो जाए कि उसी पैसे को कहीं और भी लगा सके। तो आप सब हमारी वीडियो को जो प्यार दे रहे हैं, ऐसे देते रहे। और जिनको भी सेवा में है, हरियाणा, पंजाब, यूपी, हिमाचल, कहीं भी चाहिए हो प्रोडक्ट, जो मेरी शॉप पे होगा उस प्राइस पे देंगे, जो हमारी परचेज ही ना हो। सेवा करेंगे आपके साथ मिलके।